अगर तुम्हारा डॉगी ऐसा लगता है जैसे उसके पास लाइसेंस है, तो तैयार हो जाओ एक मजेदार सफर के लिए। तो एक कुत्ता है जिसका नाम मैक्स है। मैक्स कोई मामूली पिल्ला नहीं है, उसका एक सपना है, एक कार चलाने का सपना। एक धूप वाले दिन मैक्स को कार की चाबियां मिल जाती है। अपनी पूंछ हिलाते हुए वह ड्राइवर सीट पर कूद जाता है। व्रूम व्रूम चल पड़ा वो, पंजे स्टीयरिंग पर, कान हवा में लहराते हुए। वह पार्क के पास से जूम करता है, जहां गिलहरी उसका उत्साह बढ़ाती है। वह सड़क पार करते हुए बत्तखों को हॉर्न बजाता है और एक बिल्ली ट्रैफिक पुलिस वाले के लिए भी रुकता है। मैक्स का रोमांच हर किसी को हंसी और खुशी देता है जिसे वह देखता है, और अंत में वह बिल्कुल सही तरीके से पार्किंग करता है, ये साबित करते हुए कि सपने चाहे कितने भी अजीब क्यों ना हो, सच हो सकते हैं। तो अगली बार जब तुम मैक्स को देखो तो उसे हाय पौ दो, क्योंकि वो सबसे कूल डॉगी है जो गाड़ी चलाता है।